धर्मेंद्र जी, आज हम आपके लिए लव शायरी का वीडियो लेकर आए हैं। प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा। मत पूछिए कि मैं तुझे भुला नहीं सकता, मत पूछिए कि मैं तुझे भुला नहीं सकता, तेरी यादों के पन्ने को मैं जला नहीं सकता। संघर्ष यह है कि खुद को मारना होगा, संघर्ष यह है कि खुद को मारना होगा, और अपने सुकून की खातिर तुझे रुला नहीं सकता, और अपने सुकून की खातिर तुझे रुला नहीं सकता।